मिट्ठू, बाढ़ से बचने के लिए 4 दिन से हम फ्लड शेल्टर में रह रहे हैं। ये तो बता कि घर कब वापस जा सकते हैं और घर जाकर क्या सावधानी बरतनी है। ठीक है, ध्यान से सुनो। स्थानांतरण की जैसे ही हो घोषणा तो तुरंत सब सेफ शेल्टर या ऊंचे स्थान की ओर दौड़ना। जाना नहीं जहां हो बाढ़ का पानी, बिजली का खंभा, गटर या नाली। सेवन करे सब ताजा भोजन, उबला पानी। बचे बीमारी से, लगाए मच्छरदानी। सांप बिच्छू की काट से बच के रहना। कीटाणु नाशक छिड़कते रहना। ना बने दुस्साहसी, घर वापसी केवल तभी जब कहे अधिकारी। घर पर जांच करे बिजली के उपकरणों की, सीवर लाइन की और गटर की। 100 बातों पर एक है भारी, समझदार वही जो रखे तैयारी। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा जनहित में जारी।